नमस्कार दोस्तों, एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी सुबह का 8 बज रहा है और हमारे पास जो है फ़ोन आ गया है और अभी हम जा रहे हैं यहाँ से सीधे गोडाउन से गाड़ी भर के होटल जाएंगे क्या। और आज हमको बस से ही जाना पड़ेगा क्योंकि आज हम मोटरसाइकिल एक्टिवा लेके नहीं जा रहे हैं क्या, क्योंकि थोड़ा एक्टिवा में आज काम कराना है तो गैरेज पे पटकना पड़ेगा और उसका काम कराना पड़ेगा। तो वैसे भी हमको फिर जाना है रात को, फिर वहाँ से बाहर निकलना है वापस। और जो बाहर निकलना है वो हमको रात को ही पता पड़ेगा क्योंकि हमको 2 ऑप्शन दिए गए, तो जो फाइनल होगा हम वहीं पे जाएंगे। तो अभी यहाँ से चलते हैं सीधे गोडाउन बस से बैठ के और फिर गोडाउन से गाड़ी उठाते हैं, लेबर को बिठाते हैं, फिर दूसरे गोडाउन पे जाके माल भर के और फिर हम होटल में जाते हैं। तो चलिए दोस्तों चलते हैं सीधे यहाँ से गोडाउन और गोडाउन जाके लेबर को देखते हैं। पहले लेबर को भी ढूंढना पड़ता है क्योंकि कहाँ जाके सोती है लेबर, ठंड का टाइम है, कहाँ नहीं सोती है, तो सब दूर ढूंढना पड़ता है उनको लेबरों को। देखिए दोस्तों फाइनली गोडाउन पे गाड़ी लगा दी थी और हमारी गाड़ी लोडिंग भी चालू हो गई, आधे से ज़्यादा भर भी गई है। थोड़ा और माल चढ़ाना है। ये वाला गोडाउन हमको बहुत अच्छा लगता है क्योंकि क्या एकदम चारों तरफ खुला है ये और एकदम शुद्ध हवा आती है यहाँ पे, एकदम शांति वातावरण, ना ज़्यादा ट्रैफिक होता है या ना कोई दिक्कत है।
देखिए दोस्तों, फाइनली हम गाड़ी जो है गार्डन में खाली करके और गाड़ी को साइड में सर्विस रोड पे लगा के और हम वहाँ से जो है हमारे एक मित्र मिल गए थे वहीं पे गार्डन में, तो हमको घर छोड़ गए और हम घर आ गए। हम जो है सुबह जल्दी निकल गए थे तो नहाना धोना हमारा हो नहीं पाया था। क्या हम टाइम से आ गए तो हम नहा धो के खाना वाना खा के हम आराम करेंगे। उसके बाद जो है फिर हम जो है शाम को गाड़ी पे जाएंगे और शाम को गाड़ी पे जाएंगे। उसके बाद ही फिर हमको पता पड़ेगा, थोड़ा सा प्रोग्राम ऊपर नीचे हो रहा है तो रात को जो है वो पूरा जो हमारा है क्लियर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, हम नहा धोते हैं और खाना वाना खाते हैं, फिर आराम करते हैं। उसके बाद में शाम को गाड़ी पे जाने की तैयारी करेंगे।